कान खोलकर सुन लो रे सब लोग। 2 अक्टूबर को दशहरा बीत चुका है और 3 अक्टूबर का दिन है धन प्राप्ति का अद्भुत संयोग, क्योंकि शास्त्रों में कहा गया है विजयदशमी के बाद किया गया एक उपाय 100 गुना फल देता है। लेकिन उपाय बताने से पहले जो भी मां लक्ष्मी की कृपा पाना चाहता है वह इस वीडियो को लाइक करे, चैनल सब्सक्राइब करे और कमेंट में लिखे जय माता दी। उपाय है बहुत सरल। आज के दिन घर के मंदिर में लाल कपड़े पर श्रीयंत्र स्थापित करें, उस पर हल्दी, अक्षत और दीपक चढ़ाएं और AUM श्रीन महालक्ष्मी नमः का 21 बार जाप करें। यकीन मानो धन के द्वार खुद खुलने लगेंगे।